अगर आपको सर्दी की परेशानी है, सर्दी की वजह से आपकी नाक बंद हो जाती है, नज़ला, खांसी, ज़ुकाम होता है और आप मेडिसिन नहीं लेना चाहते, किसी भी तरह की दवा खाना नहीं चाहते, तो मैं आपको बता रहा हूँ एक देसी उपाय, देसी तरीका। आप क्या करेंगे, थोड़ा पानी लेंगे किसी बर्तन में और उस पानी को गर्म कर लेंगे, उसमें डालेंगे कपूर का छोटा सा टुकड़ा और टुकड़ा डालने के बाद उसे थोड़ा गर्म करेंगे। जब उसमें भाप निकलनी शुरू हो जाए, उस बर्तन को आप उतार लेंगे चूल्हे से और उसकी भाप लेंगे सुबह शाम, सुबह नाश्ता करने के बाद और शाम को सोने से पहले। जब भी आप सोना चाहें, सोने से पहले उसकी भाप ले लें, तो जब आप सोंगे, जो सोने के बाद आपकी नाक बंद हो जाया करती थी, उसमें आपको बहुत शानदार आराम मिलेगा।